गाइस ये नॉर्मल डिलीवरी है, बर्थ स्पेसिया बेबी है। बेबी हुआ तो रोया नहीं है और इसको सांस लेने की बहुत दिक्कत हो रही है। ये ऑक्सीजन में है। गाइस सभी लोग प्रार्थना करिए भगवान से बच्चा बहुत जल्दी ठीक हो जाए और सभी बच्चे ठीक हो जाएं। गाइस धन्यवाद।